الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله سبحانه وتعالى تبارك الذي بيده الموت وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وقال تعالى ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة الله عز وجل کے لیے تمام تعریف اور ہر قسم کی بڑائی اور کبریائی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا جتنا ہم شکر کریں اس کی نعمتوں پر وہ کم ہے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم اس کے بعد صلاۃ و سلام ہوں لا محدود بے پناہ اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہوں نے اللہ عز و جل کی معرفت کرائی اپنی امت کو اللہ کی پہچان کرائی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق عبادت توحید کیسے ادا کریں اس کو بھی بتا دیا اللہم صلی علی محمد وعلی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی ابراہیم انک حمید مجید اس حمد و صلاۃ کے بعد آج ماہ سفر کی 9 تاریخ ہے 1438 ہجری چل رہی ہے رحاب بعد نماز مغرب العقیدہ الطحاویہ کہ ہم اس درس میں بیٹھے ہوئے ہیں جس میں انشاءاللہ عقیدے کی باتوں کو مدلل طریقے سے کتاب و سنت کی روشنی میں پیش کیا جا رہا ہے اللہ عز و جل سے یہ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عقیدے کا پڑھنا عقیدے کا سمجھنا اور صحیح عقیدے کو جو ہم یہاں پڑھ رہے ہیں اس کو اپنانا اور اس پر زندگی گزارنا اور اسی پر ہماری موت ہونا اللہ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے آمین سلسلہ جاری ہے اللہ تبارک و تعالی کے اسماء و صفات کے بارے میں کچھ اہم نکات مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیے ہیں جس کو ہم پڑھ رہے ہیں اور آج بھی اسی کو پڑھا جائے گا آگے جو نکات ہے بات جہاں رکی تھی اس کے آگے سے انشاءاللہ پڑھیں گے ہم نے پچھلے درس میں 10 نکات یا نقطہ نمبر 10 پوائنٹ نمبر 10 یہاں تک پڑھا تھا 10 تک ہم نے پڑھا تھا تشریح 10 تک ہوئی تھی 11ویں نقطے سے آج کی تشریح آپ کی خدمت میں پیش کی جائے گی عبارت پڑھنے کے لیے میں دعوت دیتا ہوں طالب علم کو وہ آئیں وہ عبارت پڑھیں تشریح نہیں ہوتی تشریح باقی بسم اللہ الرحمن الرحیم قال امام الطحاوي رحمه الله خالق بلا حاجة خالق بلا مولى ميت بلا مخافة بعيش بلا مشقة ما زال بصفاته قديم قبل خلقه لم يزدد بكونهم شيئا لم يكن قبلهم من صفاته وكما كان بصفاته أزليا كذلك لا يزال عليها أبديا پچھلے درس میں ہم نے آیت پوائنٹ نمبر 10 تک پڑھا تھا امام ابو جعفر الطحاوی رحمہ اللہ بیان فرماتے اللہ عز و جل کے اسماء و صفات کو ذکر کرتے ہوئے خال ترجمہ تو ہوا تھا تشریح کی بات ہو رہی ہے موت کے بارے میں نہیں بتایا تھا نا ہم ممیتن بلا مخافہ کی تشریح نہیں ہوئی تھی میں نے بتایا تھا موت کے بارے میں کچھ باتیں بتا دی عشاء کا وقت آ گیا تھا نا یاد ہے نا ہاں پھر یہاں تک بس خالق بلا حاجہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں بیان فرماتے ہیں امام ابو جعفر الطحاوی رحمہ اللہ
خالق بلا حاجة، رازق بلا مونة، مميت بلا مخافة، باعث بلا مشقة، ما زال بصفاته قديما قبل خلقه، لم يزدد بكونهم شيئا لم يكن قبلهم من صفاته وكما كان بصفاته أزليا كذلك لا يزال عليها أبديا. پوائنٹ نمبر 11، خالق بلا حاجہ، جو پڑھ چکے ہیں، بغیر حاجت کے، یہ آخری نقطہ تھا جس کو میں پڑھا تھا، بغیر ضرورت کے پیدا کرنے والا، رازق بلا معونہ، بغیر تھکے ہوئے رزق دینے والا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دو صفات اس میں انہوں نے بیان کیے ہیں، ایک یہ کہ وہ خالق ہے، دوسرا یہ کہ وہ رازق ہے. ایک یہ کہ خالق ہے، دوسرا یہ کہ وہ رازق ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ خالق ہے، اس نے ہر چیز کو پیدا کیا ہے. اللہ نے قرآن میں فرمایا اللہ خالق کل شیء، اللہ ہر چیز کا خالق ہے، اللہ تعالیٰ ہر چیز کا گھڑی رکھ گئے چھوٹے سے، خالق بلا حاجہ، اللہ تعالیٰ خالق ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک نام ہے خالق، خلاق، پیدا کرنے والا. یہ جو اللہ تعالیٰ کی صفت ہے پیدا کرنا، اللہ نے ہر چیز کو پیدا کیا ہے، بڑی بڑی مخلوقات، ان میں سے سب سے عظیم مخلوق جس کو اللہ نے پیدا کیا، سب سے بڑی مخلوق کیا ہے؟ عرش، اللہ کا عرش، کو بھی مخلوق ہے تو بہت بڑا ہے. اس کی وسعت یا اس کی عظمت کا اندازہ لگائیے اس حدیث سے، جس حدیث شریف میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، عرش کے مقابلے میں کرسی، عرش کے مقابلے میں کرسی ایسی ہے جیسے ایک چٹیل میدان میں ایک انگوٹھی، ایک بہت بڑا میدان ہے پھیلا ہوا، اس میں انگوٹھی کی کیا جگہ ہو سکتی، اس کا کیا مقام ہے؟ میدان بہت بڑا ہے، کافی وسیع پھیلا ہوا، اس میں ایک انگوٹھی پڑی ہوئی ہے. عرش کے مقابلے میں کرسی کا یہ عالم ہے، حدیث ہے. کرسی کے بارے میں آیت الکرسی کی ایک آیت ہے، اللہ نے کیا فرمایا کرسی کے بارے میں؟ وسع کرسیہ السماوات والارض، اللہ کی کرسی نے آسمانوں اور زمین کو گھیر دیا ہے. سبحان اللہ، یہ کرسی کے بارے میں اللہ نے قرآن میں بتایا کہ کرسی کا یہ حال ہے کہ آسمان اور زمین کو گھیرے ہوئے ہے. آیت الکرسی کو آیت الکرسی کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ اس میں اللہ کی کرسی کا ذکر ہے، اللہ کی کرسی کا ذکر ہے. کرسی کا کیا معنی ہے اس آیت میں؟ بات آگے اس لیے بتا دوں میں، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تفسیر ہے، کرسی کا مطلب پیر رکھنے کی جگہ، یہ تفسیر ہے عبداللہ ابن عباس، پیر رکھنے کی جگہ، تفسیر بس اتنی ہے، یہ اس کا معنی ہے، اس کا تفسیر ہے. کیسی ہے اللہ کی کرسی؟ کیسے آسمان و زمین کو گھیرے ہوئے ہیں؟ اللہ اعلم. غیبی امور کے بارے میں ایک قاعدہ یاد رکھیے، ہم اتنا ایمان لائیں گے جتنا بتایا گیا ہے، اس کی کھوج میں نہیں رہیں گے جو ہمیں بتایا نہیں گیا ہے، ہمیں جو بتایا گیا ہے اس پر ہم ایمان لائیں گے. بہت ساری چیز، اب یہ کرسی غیب ہے، کسی نے دیکھا؟ غیب کس کو کہتے ہیں؟ جو آنکھوں سے اوجھل ہو، غیب یعنی جو نظر نہ آئے، ماضی میں ہوا وہ بھی غیب ہے، مستقبل میں ہونے والی ایک چیز ہے جو نظر نہیں آ رہی ہمیں وہ بھی غیب ہے. تو کرسی کے بارے میں ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ وہ اس نے آسمان و زمین کو گھیرا ہوا ہے، تو آسمان و زمین کی وسعت کتنی ہے؟ 7 آسمان ہیں، 7 زمین ہیں، قرآن سے ثابت ہے نا حدیث، آسمانوں کی تعداد 7 ہے، زمینوں کی تعداد 7 ہے. کتنا بڑا آسمان ہے ایک ہمیں نہیں معلوم، اللہ اعلم. زمین کتنی بڑی ہے ہمیں نہیں معلوم، اس کی وسعت کی بات کر رہا ہوں میں، چوڑائی کی، کتنی بڑی ہے زمین یا آسمان کتنے بڑے ہیں نہیں معلوم. کرسی اللہ کی 7 آسمان 7 زمینیں کو گھیرے ہوئے، کتنی بڑی کرسی ہوگی. اور اس کرسی کے متعلق حدیث میں کیا آیا؟ عرش کے مقابلے میں اللہ کی کرسی کا کیا عالم ہے؟ جیسے ایک انگوٹھی ایک چٹیل میدان. تو پھر عرش کتنا بڑا ہوگا؟ پھر
एक और एक बात शायद आई है, इससे पहले मैंने बताया थी आपको, शायद पता नहीं अकीदे तहावी आई की शरह में आई थी बात या किसी और दर्स में बताई थी। अल्लाह के अर्श को थामे हुए जो फरिश्ते हैं, उनमें से एक फरिश्ते के बारे में नबी ससम को इजाजत दी गई कि आप बताएं लोगों को। तो नबी ससम ने फरमाया कि उदीन अली अन उहद्दिथ अन मलकिन मिन मलाई, मुझे इजाजत दी गई है कि मैं एक फरिश्ते के बारे में खबर दूं जो हमलतल अर्श में से है, अल्लाह के अर्श को उठाए हुए जो फरिश्ते हैं उनमें से एक फरिश्ता, उसकी कान की लूलकी या कान और कंधा शोल्डर के दरमियान का फासला 700 साल, 700 साल तेज रफ्तार अगर सफर करे कोई तो कितनी मसाफत तय करता है, 700 ईयर्स, कितनी मसाफत तय करता है, इतनी दूरी है उस फरिश्ते के कान और कंधे के दरमियान, कान और कंधे के दरमियान का फासला इतना, ये सब सही हदीस हैं। तो जब इस कान और कंधे के दरमियान का फासला इतना है तो फरिश्ता कितना बड़ा होगा, फरिश्ते का साइज क्या बता सकते, और ये फरिश्ता किन फरिश्तों में से है, हमलतल अर्श, अर्श को, तो अर्श देखिए यानी अर्श की अजमत का अंदाजा लगाइए जो हदीस में आया कुर्सी के मुकाबले में, या अर्श के मुकाबले में कुर्सी, और फरिश्ते के बारे में ये बताया गया वो ذات باری سبحانہ و تعالی جو عرش پر مستوی ہے وہ کتنا بڑا ہوگا، اس کا کوئی احاطہ کر سکتے نہیں، اس سے پہلے ہم نے پڑھا نا کہ ہم اس کا احاطہ نہیں کر سکتے، اس تک نہیں پہنچ سکتے، ہماری سوچیں اس کا احاطہ نہیں کر سکتی ہیں کہ وہ ذات کتنی عظیم ذات ہوگی۔ اس لیے حدیث میں کیا آیا، صحابہ کہتے ہیں تم یہ مت دیکھو کہ گناہ چھوڑا ہے، ये देखो कि कितने बड़े रब को नाराज कर रहा है, तुम ये मत देखो कि गुना छोटा है, तुम ये देखो कि जिसको नाराज किया जा रहा है वो रब कितना बड़ा है। खालिकुन बिला हाजत, अल्लाह तबारक व तआला ने ये जो पैदा किया इंसानों को, मैंने बताया था मिशन किस लिए पैदा किया, जरूरत थी अल्लाह को पैदा करने की, हर किसी अल्लाह अज़्ज़ा व जल को मखलूक की जरूरत नहीं है, मखलूक को अल्लाह की जरूरत है क्योंकि अल्लाह गनी है। और हदीस कुदसी मैंने बताई थी पिछले दर्श में एक इसमें कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये बात बयान फरमाई, ऐ मेरे बंदो, तुम्हारा पहला इंसान, तुम्हारा आखिर इंसान, तुम्हारे सारे जिन, सारे इंसान, अगर ये सब एक चटेल मैदान में खड़े हो जाएं, एक मैदान में सब मांगना शुरू कर दें मुझसे और सबको उसकी मांग दे दूं, मैं मेरे मुल्क में कोई ज्यादती उससे होने वाली नहीं, देने का कुछ भी नहीं, माजादा फी मुल्की शैआ मांगने में, यह हदीस वो थी, ये सारे लोग एक मुत्तकी के जैसे हो जाए, इताते उनकी फरमाबरदारी ज्यादा हो, एक दुनिया में सबसे ज्यादा अल्लाह से डरने वाला इंसान, पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा जो डरता है, वैसे सारे इंसान हो गए, सारे जिन हो गए, जब से दुनिया बनी आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आखिरी कयामत तक आने वाला इंसान, ये सारे वैसे मुत्तकी हो गए, तो अल्लाह तबारक व तआला के मुल्क में कोई चीज ज्यादा होने वाली, और ये सारे अगर फासिक फाजिर हो जाएं तो अल्लाह की मुल्क से कोई चीज की कमी होने वाली नहीं, हमारी इताअतें उसकी जरूरत नहीं है, मतलब वो हमारी इताअतों का मोहताज नहीं है, ना हमारी नाफरमानी से उसको कोई नुकसान होता है क्योंकि वो गनी है हमारी इताअतों से, हमारी सलाह से, हमारी इबादतों से, उसको क्या फायदा होता है, उसने हुक्म दिया है हम करेंगे, हमारा फायदा नहीं करेंगे, जो सलाह पढ़े उसका फायदा, जो रोजा रखे उसका फायदा, जो कुरान पढ़े उसका फायदा, अल्लाह को जरूरत नहीं है हमारी इताअत, हमारी फरमाबरदारी। कुरान की एक आयत है जिसमें बात बताई गई कि अल्लाह चाहे तो सारे इंसान मोमिन हो जाए, जितनी जमीन में है सारे इंसान अल्लाह चाहे तो मोमिन हो जाए, लेकिन अल्लाह ताला की हिकमत है, अल्लाह ने बंदगी के लिए पैदा किया है और उनको दोनों रास्ते दिखा दिए, तौहीद का रास्ता, शिर्क का रास्ता, जन्नत का रास्ता, जहन्नम का रास्ता, पैगंबरों को भेज दिया, रास्ते भी बता दिए, अंजाम भी बता दिया, जिसको जिस रास्ते पे चलना है चले। जाहिर बात है मदीना जाने वाले को मक्का रोड पर मदीना कभी नहीं मिलेगा, मदीना जाने वाले को मक्का रोड पर मदीना कभी नहीं मिलेगा,
रियाद जाने वाले को तबूक रोड पर कभी रियाद नहीं मिलेगा। ताइफ तो नहीं बोलेंगे ना उसे। रियाद जाने वाले को तबूक रोड पर रियाद नहीं मिलेगा। ये मत बोलना कि उधर से भी जा सकते ना। मिसाल दी जा रही है, आप ऐसे बोलेंगे तो मिसाल और भी है हमारे पास। ठीक है, चलिए। तो जिसको जिस रास्ते पे जाना चाहिए, अल्लाह ने पैदा किया हिकमत के लिए, वो हिकमत क्या है? वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला राज़िकुन बिला मऊना, बगैर मशक्कत के, तकलीफ के अल्लाह रिस्क नहीं देता। मतलब रिस्क देने में उसको परेशानी हो रही है, बंदों का रिस्क उन तक वो पहुंचा नहीं। अल्लाह सुभान अल्लाह, देखिए हर मखलूक को उसका रिस्क मिल रहा है। यहां एक हदीस बतानी थी मुझे, पीछे दस हुई है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बंदा उस वक्त तक नहीं मरेगा, इंसान को उस वक्त तक मौत नहीं आएगी जब तक उसका कंप्लीट रिस्क वो दुनिया से हासिल ना करे। उस वक्त तक उसको मौत, और रिस्क का जिम्मा किसके हाथ में है? अब देखिए कैसे, उड़ते हुए परिंदों को अल्लाह रिस्क दे रहा है, चींटियों को अल्लाह रिस्क पहुंचा रहा है, जानवरों को, हैवानात को अल्लाह ताला रिस्क पहुंचा रहा है, इंसान को रिस्क पहुंचा रहा है। माँ का पेट दुलुमा सला था, अल्लाह कहता है तीन तीन तारीखियां, थ्री थ्री डार्कनेस, कैसे अल्लाह ताला रिस्क पहुंचा रहा है। बच्चा कहां होता है? साइंस जिन्होंने पढ़ा है, या बायोलॉजी जिन्होंने शायद पढ़ी है, पता नहीं बायोलॉजी में शायद बताते हैं, या डॉक्टर तो सब जानते हैं बात को, गायनेकोलॉजिस्ट सब जानते हैं किस कैसी थैली में होता है बच्चा अंदर माँ के, वहां रिस्क पहुंचा रहा है अल्लाह ताला। रोशनी, ये इंतजाम कैसा इंतजाम रज़्ज़ाक है अल्लाह ताला। अच्छा, उसका जो रिस्क पहुंचाने का मामला है वो कुन फयकुन वाला है, हो जाती वो चीज हो जाती। इन्नमा अमरुहु, अल्लाह ने फरमाया इन्नमा अमरुहु, इन्हें रिस्क पहुंचाना, ये देना है अता, अल्लाह का अता है। अल्लाह जो कोई भी चीज देता है तो उसको मेहनत मशक्कत नहीं होती है देने में, क्योंकि ये ऐब है, और अल्लाह की जात हर ऐब से पाक है, उसकी सिफात भी हर ऐब से पाक है। तो उसके रिस्क देने का मामला क्या होता है? एक कलिमा है बस, क्या है वो? कुन। अल्लाह ने फरमाया इन्नमा अमरुहु इदा अराद शैअन अन यकूल लहू कुन फयकून। यकीनन अल्लाह का अमर, अल्लाह का हुक्म, जब वो किसी चीज का इरादा करे, अल्लाह ताला का हुक्म कैसे होता है? जब वो किसी चीज का इरादा करे, अन यकूल, वो कहता है उस चीज को, हो जा, वो चीज हो जाती है, खत्म, बारिश हो जाती है, गल्ला निकल जाता है। हर एक तक अल्लाह ताला उसका रिस्क पहुंचा रहा है। सुभान अल्लाह, बंदे नाफरमानियां भी करते हैं अल्लाह की, फिर भी उनका रिस्क उन तक पहुंचा रहा है, रज़्ज़ाक है सुभान अल्लाह। और कैसे कैसे रिस्क देता है। आप कहां के हैं? कहां बैठकर कमा रहे हैं? आप कहां से हैं? आपकी पैदाइश कहां हुई? आपका वतन कहां है? और आप किस जगह बैठे हुए हैं आज? और क्या कमा रहे हैं? और आप में से ऐसे लोग होंगे जो यहां इतना कमा रहे हैं जो यहां के लोग नहीं कमा रहे, सही या गलत है? ऐसे सऊदी हैं जिनकी सैलरी 5,000 है, ऐसे हिंदुस्तानी हैं जिनकी सैलरी 40,000 है, 5 या 40। एक आदमी बहुत पढ़ा लिखा है, हाई क्वालिफिकेशन एजुकेशन, 8-10 हजार रियाल पर जिंदगी गुजर रही है। एक आदमी पढ़ा लिखा नहीं है ज्यादा, वो जो है मंथली इनकम उसकी 10-15 हजार। अजीब है ना। मैंने एक भाई से पूछा था, जो क्या बोलते उसको इलेक्ट्रिशियन है, इलेक्ट्रिशियन है, क्या है इलेक्ट्रिशियन, मैंने कहा कितना दखल है इनकम? आराम 8-10 मंथली, कम से कम 8-10 तक भी कभी भी किसी महीने में हो जाता है। अजीब ताज्जुब, उसमें 8,000 रियाल महीने को कमा रहा है इलेक्ट्रिशियन, उसकी इनकम सुभान अल्लाह। देखिए कहीं भी कंस्ट्रक्शन होता है, मतलब वो होता है ना, वो लेते हैं, वो जाते हैं, वो जो है काम करते हैं, घरों पे भी काम करते हैं, जगह 8-10 हजार रियाल सुभान अल्लाह। रज़्ज़ाक अल्लाह ताला है, अल्लाह ताला रिस्क दे रहा है, ये उसकी हिकमत है, किसको कितना रिस्क देना। आदमी परेशान होता है रिस्क के मामले में, आदमी को परेशान नहीं होना चाहिए, क्योंकि रज़्ज़ाक अल्लाह है। अल्लाह ने आपके लिए रिस्क लिखा है तो कोई छीन सकता है उसको? कोई नहीं छीन सकता। अल्लाह ने जितना आपके लिए लिखा है वो रिस्क आप तक पहुंचेगा, और जब पूरा रिस्क मिल जाएगा, मामला खत्म हो जाएगा, तो मलकुल मौत आएंगे, आपकी रूह को लेकर तशरीफ ले जाएंगे, ये पक्की बात। ठीक है, मुमीतुन बिला मखाफा,
ممیتن بلا مخافہ، باعثن بلا مشقہ. کیا مطلب ممیتن بلا مخافہ؟ بغیر خوف کے موت دینے والا، بغیر ڈر کے موت دینے والا. باعثن بلا مشقہ، بغیر مشقت کے دوبارہ زندہ کرنے والا. یہ اللہ عز و جل کی صفات ہے. ممیتن بلا مخافہ، اس کو پہلے سمجھتے ہیں. کیا مطلب ممیتن بلا مخافہ؟ ممیت یعنی اللہ تعالیٰ موت دیتا ہے، موت کا مالک اللہ تعالیٰ ہے. اور موت کیا ہے؟ ایک مخلوق ہے. موت کیا ہے؟ ایک مخلوق ہے. یاد رکھنا یہ بات، موت مخلوق ہے یا نہیں؟ مخلوق ہے، اللہ نے اس کو پیدا کیا ہے. جیسے زندگی ایک مخلوق ہے، یہ جو ہماری زندگی ہے یہ مخلوق ہے، اور موت بھی مخلوق ہے. دلیل سورہ ملک کی آیت، اللہ نے فرمایا الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن. اس سے پہلی والی آیت تبارک الذی بیدہ الملک، بابرکت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں بادشاہت ہے. کون؟ اللہ تعالی. الذی خلق الموت، جس نے موت اور حیات کو پیدا کیا. دیکھیے اللہ کہہ رہا ہے اللہ نے موت کو پیدا کیا ہے، ہم بھی کیا کہیں گے؟ موت مخلوق، اللہ نے پیدا کیا. اللہ اس کا خالق ہے، جیسے ہر چیز کا اللہ خالق ہے. والحیات، زندگی کو بھی اس نے پیدا کیا. کیوں؟ یہ موت اور حیات، موت مخلوق، حیات مخلوق. حیات ہوتی ہے پھر موت ہوتی ہے پھر حیات ہوتی. معلوم ہے نا، وہ آگے آ رہا ہے، اس لیے آگے اس کو بتا رہے ہیں کہ باعثن بلا مشقہ. پہلی موت ہوگی، تو یہ موت دینے والا، موت کو پیدا کرنے والا کون؟ اللہ. خلق الموت، موت کا خالق کون ہے بھائی؟ اللہ. موت کا مالک کون ہے؟ اللہ. موت دینے والا؟ اللہ. سب کا وقت مقرر ہے، اللہ نے سب کے لیے وقت. کل نفس ذائقت الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. ہر انسان کو اس راستے سے گزرنا ہے. کس راستے سے؟ موت. موت سے سب کو گزرنا ہے، مرنا سب کو ہے. ہر زندے کو مرنا ہے، ہر زندے کو مرنا ہے. زندگی دینے والا اللہ تعالی، موت دینے والا. یہ جو کیوں اللہ نے یہ سلسلہ رکھا ہے، کیوں موت دیتا ہے؟ پہلے زندگی دی، جب زندہ رکھنا تھا تو پھر موت دیا. اللہ نے زندگی دی، پھر اس زندگی کا خاتمہ ہے موت کے ساتھ. کیوں؟ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، تاکہ اللہ آزمائے کہ ہم میں سے کون اچھا عمل کرتا ہے. بس یہ زندگی اس لیے دی گئی ہے کہ احسن عمل کس کا ہے یہ دیکھنا ہے. احسن عمل، اکثر عمل نہیں. لوگ اکثر کے پیچھے پڑ گئے، احسن بھول گئے. احسن بھائی کو یاد رکھ لیتے تو اکثر کی ضرورت نہیں رہتی. کیا مطلب؟ ایک ہے احسن، ایک ہے اکثر. احسن مطلب زیادہ اچھا، اکثر مطلب زیادہ. عمل زیادہ کرنا یہ کمال نہیں ہے، عمل احسن کرنا یہ کمال ہے. ایک آدمی 100 رکعت پڑھ رہا ہے شرک کے ساتھ، بیکار ہے اس کی 100 رکعت. ایک آدمی 100 رکعت پڑھ رہا ہے بدعت پر، سنت کے خلاف، اس کی 100 رکعت کی کوئی حیثیت، کوئی ویلیو نہیں ہے. ایک آدمی 10 رکعت پڑھ رہا ہے، دو دو 10 ہو سکتے ہیں نا. ایک آدمی 10 رکعت، میتھمیٹکس کمزور ہے، 10 رکعت پڑھ سکتا ہے. ایک آدمی 10 رکعت پڑھ رہا ہے، 100 نہیں پڑھ رہا ہے، لیکن اخلاص کے ساتھ اللہ کے لیے اور سنت کے مطابق، تو یہ کیا ہو گیا؟ احسن ہو گیا. 100 پڑھ رہا ہے اکثر شرک کے عقیدہ لے کر یا سنت کی خلاف ورزی کرتے ہوئے، تو وہ اکثر ہو گئی لیکن احسن. وہ عمل اس کا 100 رکعت اکثر ہے لیکن احسن نہیں ہے. اور یہ جو دوسرا آدمی 10 رکعت پڑھ رہا ہے، جس میں دو چیزوں کا خیال کر رہا ہے، ایک اخلاص ہے جو اللہ کے لیے ہے، دوسرا اتباع ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، تو دونوں چیزوں کا خیال کرتے ہوئے 10 رکعت پڑھ رہا ہے، تو یہ کیا ہو گیا؟ احسن. تو اس کے 10 رکعت اللہ کے یہاں قبول، اس کی 100 رکعت اللہ تعالیٰ کے یہاں رد، قبول نہیں کی جائے. اللہ نے ہمیں جو موت دی ہے، زندگی دی ہے پھر موت ہے، یہ احسن عمل دیکھنا چاہتا ہے. اسی لیے آپ اور ہم اس بات کی کوشش کریں
कि हमारा अमल अहसन हो जाए, क्या हो जाए, अहसन हो जाए। अक्सर की जरूरत नहीं है, थोड़ा कीजिए अच्छा कीजिए, ज्यादा करना बेकार करना फायदा नहीं, थोड़ा हो अच्छा हो। खाना थोड़ा खाइए, टेस्टी खाइए, इतना खाना है बेकार है, टेस्टलेस है, नमक नहीं है, फला है मड़ी, बेकार है। बात कीजिए थोड़ी कीजिए, अच्छी कीजिए, अच्छा है। एक घंटा बोले कुछ भी नहीं बोले, एक घंटा बोले कुछ भी नहीं बोले। ब्रदर्स और सिस्टर्स के लेक्चर ऐसे होते हैं, एक घंटे का लेक्चर देता ब्रदर, ब्रदर क्या करता है, सूट बूट पहन के टाई लगा के एक घंटे का लेक्चर देता है। एक घंटे में एक आयत की तशरीह नहीं, सलफ का एक कॉल नहीं, कोई एक बुनियादी कोई इल्मी बात, कोई कायदे की बात नहीं, कोई उटपटांग बात। अहसन हो अक्सर ना हो, अहसन हो अक्सर ना हो, अहसन का ख्याल करना हमेशा कि हमारा अमल अहसन हो। चलिए, ये जो अल्लाह तबारक व तआला मुमीत है कुरान में, उसका जिक्र है, यही वो युमीत, यही अल्लाह की इस सिफात का जिक्र कुरान में बहुत सारी जगह है। अल्लाह ताला जिंदा करने वाला और मौत देने वाला है। फलासफा ने मौत के वजूद का इनकार किया, कहा कि मौत का वजूद नहीं है, मौत कोई मखलूक नहीं है, एक कैफियत इंसान में होती है, वो एक दुनिया से दुनिया दूसरी दुनिया में चला जाता है बस। उन लोगों ने इनकार किया उसका, किस चीज का, मौत के वजूद का, मौत के मखलूक होने का, जबकि ये कुरान से और हदीस से साबित है, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात। अच्छा, ये मौत है को भी मौत होगी, इस मौत को भी मरना है। देखिए, मौत से किसी को दुस्तगार, क्या है वो शेर, मौत से किसी को कोई दुस्तगारी नहीं, आज तुम्हारी तो कल हमारी, नहीं मौत से कब किसको दुस्तगारी है, आज तुम्हारी तो कल हमारी बारी है, समझ जुमला है, कल वो मरे आज हम मरेंगे, आज हम मरेंगे कल आप मरेंगे, पर मौत तो आ, मौत को खुद मरना है। हदीस में आया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, युता बिल मौती यौम अल कियामति अला सूरति कब्श अमला फयुذبح بين الجنة والنار, मौत को एक दुम्बे की शक्ल में लाया जाएगा, कयामत के दिन मौत को एक दुम्बे की शक्ल में लाया जाएगा जन्नत और जहन्नम के दरमियान। उसके बाद उस मौत को जो दुम्बे की शक्ल में आएगी दबाह कर दिया जाएगा, फिर यह कहा जाएगा। अच्छा, उससे पहले हदीस में यह भी लफ्ज है, जन्नती, असल लंबी हदीस है पूरी, सुभानअल्लाह, अजीब मंजर है उसमें, अल्लाह ताला फैसला करेगा कयामत के दिन, अहले जन्नत को जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा, अहले नार को जहन्नम में दाखिल, अहले जहन्नम को, इन जन्नतियों को जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा, जहन्नमियों को जहन्नम में दाखिल कर दिया जाएगा। फैसला हो गया, इधर जन्नत इधर जहन्नम, अल्लाह कौनसा चाहिए, इधर इधर, ये सवाल, इस सवाल का एक ही जवाब दुनिया देती है, मुझे दूसरा जवाब दे, अरे हमको जहन्नम में जाना है भाई, हमको जहन्नम में जाना चाहिए, कोई बोलता है, शराबी भी नहीं बोलेगा, बात पीते पीते नशे में भी बोलेगा जन्नत बोलेगा, बोलेगा जन्नत बोलेगा, जहन्नम कोई नहीं बोलेगा, किसी को पसंद नहीं है, क्यों, जहन्नम क्या है, आग है, शॉर्टकट में बताइए ना, तफसील मिल जाते हो तो मालूम है आंसर सबको, आग फितरत कबूल नहीं करती, फितरत को पसंद ही नहीं, पूरी बनुई नौ इंसानियत से पूछिए, यू लाइक फायर, फायर में जाना है हाथ डालना, बिल्कुल धुआं देख के भागता आदमी क्या हरीश भाई, धुआं देख के हाँ जमान में भागता नहीं, भागता भाग जाता है, धुएं से भागता है, सिर्फ धुआं लगे तो आदमी भागता है, आग तो दूर की बात है। गैस का सिलेंडर रहता है पाइप में से, अगर गैस की स्मेल आए तो परेशान हो जाता है, फौरन दौड़ता है, या मैडम ने अगर देख लिया घर में तो फौरन, अगर से मीटिंग में भी हो तो व्हाट्सएप आ जाएगा आपको, उस मीटिंग से उठ के भागेगा आदमी, जितनी चाहे इंपॉर्टेंट मीटिंग क्यों हो, एमरजेंसी बोलेगा उठेगा भागेगा, क्यों, बो आ रही है, बच्चे हैं घर में परेशान, दौड़ते दौड़ते घर में आएगा, उसको निकालेगा बाहर रखेगा, क्यों, क्योंकि फितरत जो है जलने को पसंद नहीं करती, और अल्लाह की शान देखी, अल्लाह ने आग रखी है जहन्नम, भर दिया जहन्नम को आग,
चलाने वाली, झुलसा देने वाली, तबाह करने वाली, निष्ठ नाबूद कर देने वाली, स्किन को खत्म कर देने वाली, खतरनाक आग, दुनिया की आग से बहुत ज्यादा, और वही आग दुनिया में भी है। तो इन्हें एक ऐसी चीज से डराया गया है जो प्रैक्टिकल है हमारी लाइफ में। पकाते हैं, गोश्त भूनते हैं उसमें, ये औरतें जो है किचन में बैठकर जो हांडी, नहीं हांडी का दौर तो खत्म हो गया शायद, नहीं हांडी चल रहा, हांडी का टेस्ट, कुकर, कुकर सॉरी मैं हांडी में चला गया, बचपन में हांडी देखा था मैं, समझा वही हांडी, आज कहाँ है हांडी, हांडी मालूम नहीं मालूम। हांडी में सालन भूनने का मजा अलग ही होता है, ठहर कर और लकड़ी के चूल्हों पर पकाने का, वो भी एक अलग टेस्ट होता है। इन चीजों को आज भी आप रख सकते हैं, उसके लिए थोड़ा सा वाइफ, आप भाभी और आप बैठकर जो है डिस्कस करें, और फिर खैर यहाँ तो नहीं होगा लेकिन अपने मुल्कों में लकड़ी के चूल्हे वगैरह में कर सकते हैं। चलिए, हैदराबाद की आज भी शादियां जो है ऐसी होती हैं, दूसरे स्टेट्स का मुझे पता नहीं, हैदराबाद की शादियां आज भी ऐसी होती हैं जहां पर लकड़ी पर बिरयानी को दम दिया जाता है, लकड़ी पर बिरयानी को दम दिया जाता है। बहरहाल तो गोश्त गल जाता है आग से, ये सबको मालूम, चीजें खत्म होती, आग पर पकते हुए हम देखते हैं यहां गोश्त जो है। आप जाइए टिक्का लेने जाइए, टिक्का या बोटी कबाब कुछ भी लेने जाइए, आप देखिए वो थोड़ा टाइम लेगा आपसे, ऑर्डर देते फौरन नहीं मिलेगी, क्योंकि उसको भुनना है, उसको जो है खाने के काबिल बनाना है आपको, सुभान अल्लाह। तो अल्लाह ताला ने कैसा देखी, जहन्नम है, आग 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 है, आदमी पसंद नहीं करता जहन्नम में, लेकिन काम पूरे वही करता जो जहन्नम में ले जाके फेंकने वाले, कुफर जहन्नम में ले जाएगा, जहन्नम शिर्क जो है जहन्नम में ले जाएगा, बिदात जहन्नम में ले जाएंगे, बड़े बड़े गुनाह जहन्नम में ले जाएंगे। ये सारे काम दुनिया में इंसान कर रहा है, ये कत्ल करना, ये चोरी करना, या किसी का खून बहाना, ये सब क्या है, ये जहन्नम में ले जाने वाले काम है, आदमी कर रहा है, कत्ल गारत गिरी फितना फसाद बरपा है पूरी दुनिया में, अल्लाह महफूज है। तो जब जन्नतियों को जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा, जहन्नमियों को जहन्नम में दाखिल कर दिया जाएगा, मौत को लाया जाएगा, उसके लाकर हदीस में अतारिफून हादा कालू नाम, फिर सवाल होगा तुम लोग ए जन्नती हो ए जहन्नमी हो, इसको पहचानते हो, किसको, मौत को, तो सब बोलेंगे हाँ पहचानते हैं, क्यों, इसलिए तो सबको मालूम है क्योंकि उसी से गुजर के आए हैं। एक एक मर्तबा जब मौत आ जाती है तो आदमी पहचान लेता है उसको, मौत दोबारा नहीं आती है ना, मौत दुनिया में आ गई तो उसके बाद आखिरत में मौत नहीं आई कि चलो भाई एक साल जलना है मुझे जहन्नम में, उसके बाद मर जाऊंगा सुकून मिल जाएगा, है समझ ला भाई, एक साल की सजा है ना, एक साल लिखा है ना जहन्नम की आग, ठीक है भाई एक साल जलना है उसके बाद तो खत्म, मर जाऊंगा मसला खत्म, ऐसा है। या वो आदमी जो जन्नत में जाए बोलेगा भाई जितना खाना है ऐश इशरत की जिंदगी जन्नत की, ये एक साल के लिए है भाई, एक साल के बाद खत्म, मर जाना है, ऐसा है मसला, नहीं है, अभी आ रहा है, देखिए अभी हदीस पूरी में बताऊं। नबी ससम फरमाते हैं कि जब जहन्नम को लाया जाए, इसको मौत को दुम्बे की शक्ल में लाया जाएगा, तो सवाल किया जाएगा तारीफून हादा कालू नाम, तुम जानते हो उसको, हाँ क्यों, क्योंकि आ गई हमें दुनिया में। हर वो इंसान जो जिसको मौत होती है वो मौत को पहचान लेता है, उस रास्ते से गुजर के आया तो दोबारा जिंदा किया गया उसको हिसाब व किताब के लिए, तो उसका हिसाब व किताब हुआ और उसको जन्नत में या जहन्नम में दाखिल कर दिया गया, तो वो मौत से गुजर कर आया है इसलिए उसको पहचानता है। उसके बाद कहा जाएगा वो युकालु लिल जमीअ खुलूदुन फला मौत, दोनों को कहा जाएगा ए जन्नतियो जैसे दूसरी बात, या अहल जन्ना खुलूदुन फला मौत, या अहल नार खुलूदुन फला मौत, उसको दुम्बे को दबाह कर दिया जाएगा, यानी मौत की मौत हो जाएगी, मौत की मौत हो जाएगी। अब यह कहा जाएगा ए जन्नतियो खुलूदुन फला मौत, हमेशा रहना है अब मौत नहीं, क्योंकि जो मौत आने वाली थी, ये जो मौत आई थी ये वो थी दुम्बा, दुम्बे की शक्ल में लाकर उसको दबाह कर दिया खत्म, अब मौत ही खत्म हो गई, तो अब सिर्फ जिंदगी जिंदगी है, चाहे वो जन्नत की जिंदगी हो या जहन्नम की जिंदगी, इसलिए जहन्नम से कहा जाएगा, जन्नतियों से कहा जाएगा पहले तुमको हमेशा रहना है इसमें, मरना नहीं है, और जहन्नमियों को कहा जाएगा तुमको हमेशा इसमें रहना है, मरना। इसीलिए कुरान में अल्लाह ने क्या फरमाया, खालिदीन फीहा अबदा है कुरान में, कितनी जगह आपने पढ़ा होगा कुरान में, जहां जन्नत का जिक्र है वहां भी यह है, जहां जहन्नम का जिक्र है वहां भी यह है, खालिदीन फीहा अबदा, वो लोग उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे, जन्नती जन्नत में हमेशा रहेंगे, जहन्नमी जहन्नम में हमेशा रहेंगे। तो ये है वो मौत जिसको जो है
यहां पर बताया गया है। और ये कोई बड़ी बात नहीं, अल्लाह ताला की शान है, अल्लाह ताला जो है मौत को दुम्बे की शक्ल में लाए पैदा करे। तो दूसरे आमाल भी जो है, आमाल के बारे में आता है हदीसों में जो है, नेक अमल जो है इंसान का एक अच्छे खूबसूरत नौजवान की शक्ल में आएगा। जैसे कुरान एक हदीस में आया कि कुरान पढ़ने वाले कारी का जो है अमल कुरान, वो एक नौजवान खूबसूरत नौजवान की शक्ल में आएगा और कहेगा मैं तेरा अमल हूं, अमल सालेह हूं। और भी दूसरी जो है हदीसों में, या बल्कि उसी हदीस में ये भी है, बुरा अमल बदशक्ल इंसान की नजर में आएगा, बुरा अमल बदशक्ल इंसान की नजर में आएगा, नेक अमल अच्छे इंसान की शक्ल में आएगा। तो बंदा जो है कब्र में है, ये मसला हदीस में है ये, तो पूछेगा कि तुम इतना खूबसूरत चेहरे वाला, इतना प्यारा कौन हो तुम, तुम कौन हो तुम, मैं तुम्हारा अमल हूं। वो कहेगा मैं तुम्हारा अमल हूं। और वो जो अच्छा उसके अंदर से खुशबू आएगी, उसका चेहरा रोशन होगा, ये सब हदीसों में तफसील आई है उसकी। और जो बुरे अमल करने वाले लोग होंगे उनका बुरा अमल बदशक्ल आएगा, बदबू के साथ, तो आदमी जो है कराहत करेगा, बोलेगा ये कौन है तुम, इतनी बदबू लेकर आ गया है और ये डरावनी और खतरनाक किस्म का चेहरा लेकर आया, कौन है? वो कहेगा मैं तुम्हारा बुरा अमल, मैं तुम्हारा बुरा अमल। तो ये हदीसों में है ना, तो वैसे मौत को भी जो है दुम्बे की शक्ल दी जाएगी, ये कोई बड़ी बात नहीं है। चलिए उसके बाद मुसन्निफ कहते हैं बाइथिन बिला मशक्का, दोबारा जिंदा करने वाला बगैर मशक्कत के। अल्लाह ताला ने जैसे शुरू में पैदा किया वैसे दोबारा जिंदा, बाइथ यानी मौत के बाद दोबारा जिंदा करेगा अल्लाह। क्यों? इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में इस हकीकत को बयान किया है, कमा बदअकुम तऊदून, जैसे उसने शुरू में तुमको पैदा किया वैसे दोबारा लौटाएगा। शुरू में अल्लाह ने कैसे पैदा किया इंसान को, बगैर खतना के, नंगे पांव नंगे बदन। ऐसे ही हदीस में आया कि इंसान को दोबारा पैदा किया जाएगा बगैर खतना के और बगैर कपड़ों के, नंगे बदन नंगे पांव, क्यामत में उठाया जाएगा कब्रों से। कुरान में बहुत सारी जगह इसका जिक्र है, इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा में भी, सूरह ज़िलज़ाल में भी इसका जिक्र है, इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा व अख़रजतिल अर्ज़ु अथ्क़ालहा व क़ाला इंसानु मा लहा यौमइज़िन तुहद्दिथु अख़बारहा। तो अख़रजतिल अर्ज़ु अथ्क़ालहा, जमीन अपना बोझ निकालेगी तो क्या निकालेगी, मुर्दों को निकालेगी। तो मुर्दों का दोबारा जिंदगी, ये क़यामत पर ईमान लाने वालों से, आखिरत पर जो हमारा ईमान है उसमें से एक चीज है, क्योंकि वह क़यामत उसी वक्त, क़यामत जब होगी उसके बाद बैथ बैडल मौत, मौत के बाद जिंदगी। और इसकी मिसालें कुरान पाक में बहुत सारी अल्लाह ने दी, उसमें से बड़ी मिसाल जमीन की है, जमीन मुर्दा हो जाती है बारिश नहीं होने की वजह से, अल्लाह ताला बारिश बरसाकर उस जमीन को दोबारा जिंदगी देता है। ऐसे ही कदालिका तुखरजून, तुमको भी अपने कब्रों से निकाला जाएगा। तो अल्लाह तबारक व तआला ये जो निकालेगा इसमें मशक्कत नहीं होगी, इसमें मशक्कत परेशानी नहीं होगी, बल्कि अल्लाह के लिए बड़ी आसान है ये चीज कि अल्लाह पैदा करे, मौत दे और दोबारा उसको पैदा करे। कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया, सुनिए, मा खल्कुकुम वला बअथुकुम, मा खल्कुकुम वला बअथुकुम इल्ला कनफ्स वाहिदा, तुम्हारा पैदा करना इंसानों और तुम्हारा दोबारा जिंदा करना, तुम सबको पैदा करना और तुम सबको मौत देकर दोबारा जिंदा करना एक नफ्स के जैसे, एक जान के जैसे, एक जान को जैसे पैदा करके जिंदा करके पैदा मौत देना, मौत देकर मौत के बाद दोबारा जिंदा करना उसको, जैसे आसान है अल्लाह ताला के लिए, वैसे ही सारी इंसानियत को मौत देकर दोबारा उनको पैदा करना अल्लाह ताला के लिए कोई मुश्किल नहीं है। तो इस पर हमारा ईमान है कि अल्लाह तबारक व तआला को जो है मशक्कत नहीं है, मशक्कत एक ऐब है और अल्लाह की सिफत इस ऐब से पाक है। अल्लाह ने कुरान में बयान करवाया, ये तो क्या इससे बड़ी बड़ी चीजें अल्लाह ने बयान करवाई कि हमने आसमानों को जमीन को 6 दिनों में पैदा किया, हमने आसमानों को और 6 दिनों को, आसमानों को और जमीनों को 6 दिनों में पैदा किया, वमा मस्सना मिल लोगो, और हम थके भी नहीं। कुरान क्या है, वमा मस्सना मिल लोगो, लोगों यानी थकना, पैदा किए 6 दिनों में, 7 आसमान बना दिए, 7 जमीनें बना दिए और थकावट छुई भी नहीं हमको, वमा मस्सना मिल लोगो, थकावट ने छुआ भी नहीं हमको। अल्लाह की जात कवी है, बेनियाज है। तो बैथ बैदल मौत जो होगा ये अल्लाह के हुक्म पर होगा और इसके लिए कोई मशक्कत नहीं, और इस पर हम सबका ईमान। उसके बाद कहते हैं माजारा भी सिफाती कदीमन कबल खलके, अल्लाह ताला की जो सिफात है वो जिंदा है, वो कवी है, वो पैदा करने वाला है, जितनी अल्लाह की सिफात है ना, सिफात कमाल जितनी भी पूरी जितनी सिफात है, सिफात कमाल है, तो ये सिफात मखलूक के वजूद से पहले थे या मखलूक के बाद हुए, पहले वही पॉइंट बता रहे हैं। माजाला भी सिफात, 13 नंबर जो पॉइंट है उसमें यही है, माजाला भी सिफात ही कदीमन कबल खल्क, खल्क यानी मखलूक,
अपने मखलूक यानी अल्लाह की जो मखलूक है उसके जो वजूद है उससे पहले ही से अल्लाह ताला के अंदर तमाम सिफात है। अल्लाह पहले से खालिक है, नहीं अल्लाह ताला पहले ही से खालिक है। ऐसा नहीं है कि मखलूक का वजूद आना था, मखलूक को पैदा करना था तो अल्लाह खालिक बन गया। पहले अल्लाह खालिक नहीं था, पहले अल्लाह जिंदा नहीं था बाद में आया, पहले अल्लाह सुनता नहीं था बाद में सुना, मखलूक की सुनना था तो मखलूक के बाद जो है ये सिफत अल्लाह की जात में आई कि अल्लाह सुनने वाला बन गया। ऐसा नहीं, जितनी सिफात अल्लाह की, सुनना, देखना, इल्म रखना, कुदरत रखना, कुदरत ताकत रखना, ये तमाम सिफात अल्लाह ताला इससे मुत्तसिफ है पहले ही से। ये नहीं कि मखलूक का वजूद हुआ जब दुनिया बनी तो अल्लाह सुनने वाला बना, अल्लाह देखने वाला बना, नहीं नहीं, अल्लाह शुरू ही से देखने वाला, सुनने वाला, कुदरत रखने वाला, जानने वाला, जिंदा है, शुरू से है। जो इससे पहले भी पढ़े हम इसी की तरह, हुवल अव्वलु वल आखिर, वो पहले है और आखिर में। अंत अव्वल लैस क़ब्लका शय, तू पहले है तेरे बाद तुझसे पहले अल्लाह कोई नहीं। तो वही इस नुक्ते में बता रहे, माज़ाला सिफात ही कदीमन, अल्लाह ताला की जितनी सिफात है चाहे वो जाती हो या फैली सिफात हो, याद रखना सिफात दो किस्म के हमने बताए थे ना, जाती सिफात हो या फैली सिफात हो, इन तमाम सिफात से अल्लाह पहले ही से शुरू ही से मुत्तसिफ है। यह नहीं कि इसमें कमी हुई या पहले नहीं था वजूद इसका, अदम में थी ये सिफात बाद में वजूद में आई, ऐसी बात नहीं है। चाहे वो पैदा करना अल्लाह के जाती सिफात हो, चाहे अल्लाह की जात, अल्लाह का चेहरा, अल्लाह की उंगलियां, अल्लाह के हाथ, अल्लाह का पैर हो, ठीक है, या अल्लाह का इल्म, इल्म रखने वाला, अल्लाह का इल्म, अल्लाह की कुदरत, अल्लाह का देखना, अल्लाह का सुनना, ये जाती सिफात हो, या फैली सिफात जैसे जिंदा करना, मौत देना, ठीक है, आना जाना, उतरना, गुस्सा होना, राजी होना, जितनी सिफात अल्लाह ताला की, ठीक है, इन तमाम से अल्लाह ताला पहले ही से मुत्तसिफ है, शुरू ही से। लम यज़दद बिकौनिहिम शैअन लम यकुन क़ब्लहुम मिन सिफतिही। इसके बाद अगला पॉइंट है ये, लम यज़दद बिकौनिहिम शैअ, कौनिहिम का मतलब यह है कि उनका जो वजूद है, मखलूक का वजूद, लम यज़दद बिकौनिहिम शैअन लम यकुन क़ब्लहुम मिन सिफतिही, यानी इसमें मतलब ये, इस इबारत का मतलब ये है कि मखलूक के वजूद से सिफत में ज्यादती हुई, पहले सिफत में कमी थी, अल्लाह की किसी सिफत में कमी रही, लेकिन जब मखलूक का वजूद आया तो वो सिफत बढ़ गई, ऐसा नहीं, ये मतलब शुरू ही से कमाल है उस सिफत, मखलूक से पहले ही से, समझ रहे, मखलूक का जो वजूद है दुनिया में, इंसान अल्लाह ने पैदा किया ना सर इंसान सारी दुनिया को, तो इससे पहले ही उसके सिफात कमाल के हैं, टॉप के हैं, आला दर्जे के हैं। ये नहीं कि नहीं, इनके पैदा होने के बाद से जो है अल्लाह की सिफत बढ़ गई, समझ रहा पॉइंट, नहीं ये ऐब है, ऐसी इसीलिए कह रहे लम यज़दद बिकौनिहिम शैया, यानी मखलूक का वजूद जो है अल्लाह की सिफत में किसी चीज को ज्यादा नहीं किया जो पहले नहीं थी सिफत, या वो चीज पहले उस सिफत में नहीं थी, यानी कमी थी सिफत में, थोड़ा कम थी सिफत, पहले अल्लाह कम देखता था ज्यादा देख रहा है, पहले कम सुनता था ज्यादा, मखलूक जब से दुनिया में आई तो अल्लाह ताला का सुनना ज्यादा हो गया, अल्लाह की सिफात में ज्यादती हो गई, नऊज़ बिल्लाह, ऐसा नहीं, शुरू ही से अपनी तमाम सिफात में, अपनी तमाम सिफात में वो इसी का लैस कमिथ्लिही शैअ वहुवा समीउर बसीर, वमा काना, वो भी पॉइंट पढ़ ले आखिरी का, खत्म हो गया, वकमा काना बिसिफाती अज़लियन कज़ालिका ला यज़ालु अलैहा अबदिया, जैसे उसके सिफात अजली हैं वैसे उसके सिफात अबदी हैं। बड़ी अच्छी इबारत, जैसे अजली हैं सिफात, उसी को अलग अलग तरीके से बता रहे हैं वो, जैसे सिफात अजली हैं वैसे अबदी हैं। क्या मतलब अजली, शुरू से है सिफात तो रहेंगे भी कब तक, ये नहीं कि मखलूक खत्म, मखलूक को मौत आ गई, ऊपर बताया ना मौत देगा अल्लाह ताला दोबारा जिंदा करेगा और फिर जन्नत में जहन्नम में डाल देगा, तो सबका मामला खत्म, तो सिफात भी खत्म नहीं, शुरू से हैं आखिर तक रहेंगे। ये नहीं कि पहले नहीं थे बाद में सिफात हुए, जैसे ऊपर की इबारत में आई, और इस इबारत में क्या, ये नहीं कि एक मुद्दत तक ये सिफात अल्लाह की होंगी उसके बाद अल्लाह की सिफात खत्म हो जाएंगी, नहीं, नेवर, हरगिज नहीं। माजा कमा काना बिसिफात ही अजलिया, जैसे अल्लाह अजल से अपनी सिफात से मुत्तसिफ है, उसकी जात भी अजल, अजल यानी शुरू ही से, अजल का मतलब शुरू से, हमेशा से, शुरू से हमेशा से, जैसे उसकी जात है उसके सिफात भी शुरू से हैं हमेशा से हैं। कब तक होंगे भाई उसकी, उसकी जात कब तक रहेगी, उसके सिफात कब तक, कदालिका ला यज़ालु अलैहा अबदियन, अबदियन हमेशा,
उसकी जात भी हमेशा रहेगी और उसकी सिफात भी हमेशा रहेंगी। न जात को फना है न सिफात को फना है, न जात खत्म होगी ना सिफात खत्म होगी अल्लाह ताला की, ना अल्लाह की जात खत्म होगी ना अल्लाह की सिफात होगी। चलिए यहां तक रोकते हैं, उसके बाद पॉइंट नंबर 16 से इंशाल्लाह आइंदा दर्स में पढ़ेंगे। अल्लाह से दुआ, अल्लाह ताला, ये पूरा अस्मा सिफात ही का मामला चल रहा है अभी भी, अल्लाह ताला से दुआ, अल्लाह ताला तेरी तमाम सिफात पर कामिल ईमान रखने की और उन सिफात के जरिए तुझसे दुआएं करने की अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखुदा रब्बिल आलमीन। अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि।